अर्कफ जूनियर सिरप है जो कि अल्केम कंपनी की है। ये 5 साल के नीचे के बच्चों को न दें, इससे मौत भी हो सकती है। जी हाँ, हरियाणा में और आई थिंक पंजाब में, सॉरी गुजरात में, वहाँ पे बच्चों को सिरप दी गई, 2 साल के नीचे बच्चों को, उनकी मौत हो गई। कुछ 11 बच्चों की मौत हो गई है। इसके लिए नॉलेज के पर्पज़ के लिए बता